खांसी ठीक करने हेतु अनेक प्रयोग आपने सुने होंगे, किंतु किसी शास्त्रोक्त आयुर्वेदिक रेफरेंस को आपने सुना? नहीं सुना ना? चिंता मत करिए, नो प्रॉब्लम। आज हम ऐसे कुल 5 प्रयोग आयुर्वेद के रेफरेंस के साथ देखेंगे जो कि खांसी को जड़ से मिटाएंगे और साथ साथ वे सरल भी हैं। इसमें प्रयोग में आने वाली सभी वस्तुएं आपके रसोई घर किचन में से ही मिल जाएगी, तो बाहर भी जाने की आवश्यकता नहीं है। नमस्कार, मैं सारंग पटेल रामपुरा लाट गुजरात से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं नेचुरोपैथी एवं आयुर्वेद का अभ्यासी हूं। आज के सभी प्रयोग आयुर्वेद के योग रत्नाकर ग्रंथ में दिए गए हैं। आइए संस्कृत श्लोक के साथ ही देखते हैं। स्वरसं शृंगवेरस्य माक्षिकेण समन्वितं पाययेत् श्वासकासघ्नं प्रतिश्याय कफापहम्। आइए अब इसका अर्थ समझते हैं। शृंगवेर का अर्थ है अदरक। यह श्लोक में अदरक का रस लेने को बताया गया है। उसमें माक्षिक अर्थात मधु, शहद को मिलाने की बात की गई है। अदरक के रस में मधु को मिलाकर पीना है। इससे क्या होगा? तो कहते हैं श्वास कासघ्नम। श्वास रोग माने दमा एवं कास अर्थात खांसी, कफिंग को यह मिटाता है। साथ ही साथ प्रतिश्याय अर्थात सर्दी, कोल्ड को और कफ दोष को भी यह प्रयोग शांत करता है। अब प्रश्न होगा कितनी मात्रा में लें? तो 10 ग्राम अदरक के रस में 5 ग्राम मधु को मिलाकर लेना है। दिन में 2 से 3 बार इसे ले सकते हैं। आइए अब देखते हैं दूसरा प्रयोग। सेवितं मधुखंडाभ्याम चूर्णम मरीचजं यदि किमर्थं क्रियते चिंता काशश्वास पराजितैः। इसमें कहते हैं काली मिर्च के चूर्ण को मधु एवं खड़ी साखर या मिश्री जिसे कहते हैं इसके साथ मिलाकर लेना है। दूसरी लाइन में बताते हैं किमर्थं क्रियते चिंता। चिंता क्यों करते हो? काश और श्वास यदि है तो इसका सेवन करने से अवश्य पराजित करता ही है। प्रश्न होगा कितने प्रमाण में लेना है? तो 5 ग्राम काली मिर्च चूर्ण में 2.5 ग्राम मधु एवं 2.5 ग्राम मिश्री मिलाकर सेवन करना है। और हाँ, यहाँ पर जो प्रमाण में बता रहा हूँ वो सब जनरल है। इसे आपके शरीर की प्रकृति के अनुसार आप अधिक या न्यून कर सकते हैं। तीसरा प्रयोग बताते हुए कहते हैं लिह्यान मरीच चूर्णम वा सघृत क्षौद्र शर्करम। खांसी एवं दमा वाले रोगी को काली मिर्च का चूर्ण, देशी गाय के घी, मधु एवं मिश्री मिलाकर लेना है। ध्यान रखें, घी एवं मधु दोनों एक साथ सम प्रमाण में लेने से यह विष बन जाता है। अतः इसे विषम मात्रा में ही लें। यदि सूखी खांसी है तो घी की मात्रा अधिक रखनी है, और यदि खांसी के साथ स्पुटम कफ आ रहा है तो मधु का प्रमाण अधिक रखना है। सभी द्रव्यों की मात्रा देखने जाएं तो 5 ग्राम काली मिर्च के चूर्ण के साथ 4 ग्राम मधु, 2.5 ग्राम मिश्री एवं 2.5 ग्राम देशी गाय का घी मिलाकर लेना है। दिन में 3 बार इसका सेवन कर सकते हैं। चतुर्थ प्रयोग बताते हुए कहते हैं पथ्या शुंठी गुड़युताम गुटिकाम धारयेन मुखे। अर्थात हरड़ एवं सौंठ का चूर्ण समान भाग में लें। इसमें पुराने गुड़ को मिलाकर छोटी छोटी गोली बना लें। इसे मुंह में रखकर चूसते रहने से इसका रस धीरे धीरे आपके शरीर में जाएगा और इससे कफ एवं वात दोष का शमन होगा। यह गोलियां बनाकर आप 3 दिन तक कांच के बर्तन में रख सकते हैं। एक एक समय में 2-2 गोली मुंह में रखकर चूसें। 5वां प्रयोग बताते हैं शुंठी एवं हरड़ के चूर्ण का। 5 ग्राम सौंठ एवं 5 ग्राम हरड़ का चूर्ण मिला लें। इसका सेवन पानी के साथ करें। सवेरे एवं सांझ ऐसे 2 समय आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बताए गए 5 प्रयोगों में से आपको जो प्रयोग अनुकूल आए वो कर सकते हैं। 5 प्रयोग उतने ही गुणकारी एवं उतने ही लाभदायी हैं। तो आशा है आप इसका पालन करेंगे और अपनी खांसी से बिना दवाई ही मुक्ति पाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी के स्वास्थ्य की शुभकामना करते हुए सर्वे सन्तु निरामयाः। धन्यवाद।